जल्दी कहला ये सब काट दिया सब बबू पानिया मोटिया कुछ पानी से तो छना रही साहब पानी से खा ये करेटा खींचना था पूरा फेंक दिया कंकारे आपने खुश जल्दी आई बोरा में पानी भरा करेटा में पानी भरा ओए में भेड़ा ओए में उधर जाएगी देख और पूरा बस डूब गया तो हम कहीं उठ खान चाक थोड़े हो जाओ आदमी रे बड़ा उठ खान खड़ा होता है मंगना फाड़ जाएगा फाड़ जाए तो दर्शन फेरो जाए बारे कीने तो जाल छोड़े हो बस तुम सड़ियों में से खींचा ना एक आदमी दोनों हाथ से पकड़ा एक ही आदमी दोनों हाथ से पकड़ा ऐसा झांक ना दसन ओई में ना सके और कठारा से उठा के धारा लगा ना ओए कठारा से झांक उठा के धर दो अरे बुबो हटा सारा तो में दिल्ली हटा मानस करो दिल्ली रहता है दिल्ली का दिल्ली पानी डाला मैं माइनस हो जाएगा काट गइल भैया ना वाली जान पानी तो हो गइल 5 आई एक दिन होइल ना हो मोसटी में औरला तो हई मोसटी छोरे होई हो करे में रखो सर दर निकाल ओदे करेट बा और क्या रे उठा और करो कहां हो रहा था सुनो ना और क्या रे तो रख लो और ऊपर से धाने क्या रे नइसे औरत फाट गइल मोसटी है फाट गइल गिर जाएगा लोग उधर से देखना उधर से जाओ तो के भाई यहां बना में रखना ये के बा की के में होई रे भाग ना बोलो मोसरी मंगाई तो मोटका चलते रह जा ये मोसरी का ना नो मेरा भाई यार डेली मंगाई सबसे बढ़िया रही तो पहले ने कहे देवर के ना डेली के ना केकरो डेली लगे ना मिले हे से हो जाए आधा घंटा में तो सब आ जाए खाली पाकी बा मोटरा मारा ना पानी से दे कहां पाके कितना पाके मोटर के मराई पनिया उ बाटे पर मार दी हो जाए कितना पानी कहां पाकी बा मैं कहीं पाके लो तो निकाल के धर जो हमें पके ऐसे बहुत बुरा में लागे जो खा ते नहीं मोटाड़ो का पानी कदे ही मार दिए ही हां मोटाड़ो का पानी नहीं दो का मार दो लगी अरे धोए खाते सुने ना